बैठो यार। आपको कैसे लगे? बहुत अच्छे। हाय फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सोट के लड्डू, क्योंकि सबको हो रहा है बहुत तेज जुकाम सर्दी, सबको ही कहीं यहाँ दर्द कहीं वहाँ दर्द। 2 दिन से सोच रही हूँ आज बनाऊंगी कल बनाऊंगी, आज बनाऊंगी कल बनाऊंगी, टाइम नहीं मिल रहा है बिल्कुल भी। तो अभी बनाने जा रही हूँ। क्या देख रही हो? आगे देख रही हो। और ये सूज भी नहीं निकाले, कौन निकालेगा? लड्डू कौन बनवाएगा? स्नेहा बहुत दिन से बोल रही थी। क्या बोल रही थी स्नेहा? लड्डू खाना है। लड्डू कौन खाएगा? लड्डू तो मैं खाऊंगा। तुम खाओगी? आजा लड्डू बनवाओ के। फोन मत चलाओ। हाँ पीने का पानी है। नाम बताओ अपना। तन्वी नाम है इसका, तन्वी। गए। अब लड्डू थोड़ी रहेंगे बनने के लिए, तो इधर बैठवा के यहाँ पे। ये छानने के लिए कुछ लिया ओढ़ ले ना, कर रखी है। गाइस तो पहले गुड़ हम घिस ले, नहीं तो ऐसा तो फूट ना पाए। दूध डाल के तो गरम कर ले। अच्छा गैस तो गैस खत्म हो गई। गुड़ खाने से शाम को डेली खाना चाहिए गुड़, खांसी ठीक होती है उससे। हाँ। मेरी मम्मी देती ही नहीं। क्या गाइस देखो हम इतना बड़ा भी घिसेंगे। लड्डू करके छोटा कर दिया। मम्मी क्या कर रही हो? मम्मी क्या कर रही हो? मम्मी क्या कर रही हो? शिनिया के लिए लड्डू बना रही हूँ। लड्डू? हाँ बैठो यहाँ पे। शिनिया लड्डू खाएगी? हाँ। सच्ची? हाँ। शूज उधर रखो, ऐसी कर लो ऐसी। ओरे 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 ओरे, गुस्सा आ गई। हाँ दुख गए मेरे साथ। गुड़ खाती है शाम को? है? नहीं खाते? क्यों? पता ही नहीं है। गुड़ खाया करो शाम को डेली। सही होता है। अरे अच्छा होता है खाना गुड़ शाम को, वैसे भी सर्दी होती है। अरे फैलाओ नहीं, आराम से खाओ। ये ना गुड़ खाने में वैसे मतलब अच्छा नहीं था। तुम खा ले। ये चीनी जैसा गुड़ लग रहा था गाइस, खाने में कोई टेस्ट नहीं लग रहा था, इसलिए इसके मैंने लड्डू भी बना दिए। और फायदा इसके बहुत फायदे होते हैं पता है, सोट के लड्डू के बहुत फायदे होते हैं। हाँ चुट्टू लग गई। ये लो ठांका बोलते हैं, थैंक यू तो कहीं ना ठांका, ठांका बोलते हैं। शिनिया तो अंग्रेजों से भी आगे निकल रही है शिनिया? नई अंग्रेजी का आविष्कार कर रही हो। अरे तो गाइस हमारे सारे गुड़ इसमें अब इससे अच्छे से बन जाएंगे। इसमें वैसे नहीं फूटता, अगर अब किसी से बोलते तो फूट तो जाता अब है। गाइस फटाफट बनाएंगे। दोनों हाथ धो के आई हो? हाँ। सही है फिर बनवाना। मैं मिक्स कर लूं पहले। चलेगी गैस? बंद हो रही है। तो भाई दूध गर्म कर रहा है। थोड़ा बहुत हेलो कर सुना है। इतनी है सोट सारी मिक्स करे ले रहे, क्योंकि ये
चिड़िया क्या था? खाएगी। पत्थर था? सॉरी सॉरी सॉरी, मेरा ब्रेड है। ये ऊपर करो, मेरे हाथ से पकड़। चिड़िया भी मम्मा क्या कर रही है? मम्मा वो गुड़ का लड्डू बना रही है। हाँ। चिड़िया मेरी बहुत देर से कह रही मम्मा बनाए नहीं गुड़ के लड्डू, बनाए नहीं लड्डू। अरे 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 लग जाएगी। दमा दमा। चिड़िया हमें लग रहा है इसमें लड्डू गुड़ ज्यादा हो गया। हाँ। अरे गंदी बात। लो नहीं डालना। तो इसमें क्यों डाला? मुझे नहीं डालना भी। इधर बैठो आके। पापा। अरे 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 कहाँ जा रही हो? इधर बैठ जाओ, बैठ जाओ। तुम भूदा कितना करती हो? यहाँ बैठो। अरे हाँ इधर बैठो आके मम्मा के पास आ जाओ। ऐसी बैठो। अरे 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 श्रेया, श्रेया तुम वीडियो में क्या बोलती हो? और ठीक श्रेया को बहुत तेज जुकाम है इसीलिए बना रही हूँ लड्डू। हाँ बिल्ली को लाऊंगा। हाँ फिर श्रेया डेली खा लिया करो ना, थोड़ी थोड़ी। ना खाऊं। ये छोटे छोटे लड्डू डेली खा लिया करना। नहीं मैंने बचाया ही नहीं। मम्मी मैं। अरे हाँ अभी अब देगी, अभी दोगी ना। लो अच्छा लो दो हाथ करके खा लो। कैसे खाते हैं ये वाला? कैसे खाते हैं? ऐसे बोलते हैं कैसे खाते हैं यार। उनको बोल दो कि तो आओ फ्रेंड्स लड्डू खा लो। आप लड्डू खा लो। आ रही है ये, आ रही है? कि तो आ जाओ लड्डू खा लो। आ जाओ लड्डू खा लो। हाँ ज्यादा गुड़ पड़ गया, इसलिए मिर्च लगी है ना। ज्यादा गुड़ भर गया, इसलिए मिर्च लगी है। मिर्च लग रही है। श्रेया को तो मिर्च लग रही है इसमें। अरे भाई थोड़ा सा घी वो कर ले ना, थोड़ा इसमें चिकनाई आ जाए। थोड़ा सा घी डाल लो इसमें। पर वो घी कहाँ रखा है? इसमें फ्रिज में देखो घी रखा होगा, पैकेट रखा होगा, वही दे दो। थोड़ा सा मिला ले इसमें, थोड़ी चिकनाई आ जाएगी तो सही से हो जाएगी। चम्मच है इसमें? डब्बे में नहीं कर पाया। तो अब चिकना हो मम्मी आप खिलाओ। जाएगा। गरम डालती है, ऐसा ही डाल दिया मैंने घी। मम्मी खिलाओ आप। अरे रुक जाओ पहले बना रहे तो दो बेटा। मम्मी खिलाओ, इसमें आना दो। ये ऐसे थोड़ी खाते हैं, ये तो दवाई बना रही है मम्मी, जुकाम की दवाई। और मेरी तरह। फिर बोलना तीखा लग रहा है। मम्मी मीठा लग रहा है। मीठ लग रही है। स्नेहा कौन सा कार्टून? बिल्ला बिल्ला बिल्ला। बिल्ली आ गई। स्नेहा कौन से कार्टून का नाम है? ये टॉम एंड जेरी शायद। ये ऐसे बना है। गोल नहीं बनेंगे? ये गोल बनेंगे, बनाओ छोटे छोटे बनाना। क्या हो गया इसमें? दिखाना। दिखाओ अभी क्या हो ये रहा गोल- है? छोटे बना। ये गोल गोल बनेगी नहीं, ऐसे बनाने पड़ेंगे। ऐसे? ऐसे बना के देखो गोल बन जाएगा। नहीं तुम नहीं छो, कर दे। तुम नहीं वैसे तो बन गए। हाँ बना। मुझे यार मुझसे तो बन ही नहीं रहे। ऐसे तो करना। अच्छा रुक जा पहले मम्मी इसको मैं ऐसे भी करूंगा ऐसे। अलग-अलग टाइप के। ऐसे मैं भी करूंगा। तुम भी करोगे? हाँ। हाँ तो अभी करना रुको। नहीं मुझे अभी। ये फट जाते ना गोल करो तो, इसलिए वैसे वीडियो पे। रुक जा बेटा, तुम हाथ नहीं लगाओ, गंदे हाथ हो जाए। अभी
हाँ खा लेना रखे। मेहनत खराब हो गई। हाँ तभी तो कह रही हूँ गोल मत करो, ऐसे ऐसे लंबे लंबे बनाओ। हाँ, लंबे लंबे शिदे क्या कर रही हो? फैल रहा है नीचे। मत करो। 2 बजे तुमसे नहीं बनेगी, मम्मा बना रही है, हाथ धो के आओ जाओ। इसमें नहीं पोंछो कपड़े में। गाइस अच्छा लो बना, आगे निकलने वाली। मेरा भी गाइस थोड़ा सा रो मत बना, बड़ा बना है। छोटे छोटे बना, इसका 2 कर दे तू। कोई नहीं, निकल जाएगा फिर। लंबे लंबे बना दो। टूट गया कोई बात नहीं, सही से करो। एक का बड़ा, एक का छोटा है। तभी तो मम्मा मना कर रही थी कि मत बनाओ। लाओ ये बहुत फैल रहा है, देखो ये वो तुम्हारे नीचे एक बार गिर रहा है, इसमें भी गिर रहा है, इसमें गिरा उसमें, या प्लेट पे कर लो। गाइस फाइनली हमारे लड्डू बन चुके हैं सारे। तो इन दोनों ने टेस्ट भी कर लिए हैं, कैसे लगे? बहुत अच्छे। कैसे लगे तुझे? और आपको कैसे लगे? बहुत अच्छे, बताओ कैसी लगी? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बहुत अच्छे लगे। हाँ। तो गाइज आज का ब्लॉग हम यही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और कितना अच्छा बनाया? 4। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। टाटा।